न्यू सबरी कॉलोनी में बारिश से हुए जलभराव क्षेत्रों का दौरा किया और लोगों की समस्याओं को सुना। शर्मा ने मौके से नगर निगम अधिकारियों को समस्याओं के निपटारे के निर्देश भी दिए। उन्होंने कहा, निगम कमिश्नर लोगों की समस्या का संज्ञान लेकर निगम अधिकारियों को समस्याओं के निराकरण के निर्देश दे। जी, ये दीवार ये पूरा पानी आता है यहाँ पे। ये एरिया क्या है? ये मैनिपुर का है, एमएससीटी का पूरा। ये सरकारी क्वार्टर आ गए यहाँ पे। ये विज्ञान इधर खुले कुछ नहीं होगा। नहीं, वो पूरा और पानी धरा जाएगा सब। चल ये गाड़ी यहाँ का डूबी थी आगे। चल लगा के सफाई करा देंगे।